लोग देख रहे हैं मस्ती से, सब देख रहे हैं, वो देती है। और ये जो छोटे मोटे पटाखे देख रहे हो अपने आप सुन पा रहे होगे आप शायद। हाँ, एकदम चिपक के चलती रोड पे पहली चीज़ तो। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। तो आज हम जा रहे हैं अपनी बुलेट का रोड रिएक्शन लेने विद इस पटाखे साउंड और रॉ पावर। देखिए इस बाइक की आज, ये देखो मज़ा आ रहा है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा फिलहाल तो मेरे को। और बहुत ही ख़तरनाक लोकेशन, देखो कितनी बढ़िया लग रही है बाइक, एकदम स्टेबल। भाई बुलेट की स्टेबिलिटी मुझे बहुत पसंद है, ठीक है। एक चीज़ तो स्टेबिलिटी बहुत पसंद है बुलेट की मेरे को, गाड़ी स्टेबल बहुत है। टायर भी तो मोटे हैं। हाँ, एकदम चिपक के चलती रोड पे पहली चीज़ तो। और चलो मैं यहाँ देखता हूँ यहाँ लोग कितना देखते हैं इस पटाखे की साउंड में। देखो लोग देख रहे हैं मस्ती से, सब देख रहे हैं, देखा सब देख रहे थे घूम के। इस गाड़ी का मीट भी बहुत तगड़ा है भाई। अगर आप क्लासिक 350 चलाते हैं आप जानते हैं इस गाड़ी का मीट कितना तगड़ा है। यहाँ से किधर चलें? इधर चलना। समझ गया। मेरे घर साइड ही। हारन देख लो भाई। डाउन पे भूल जाता मालूम है तुझे, अभी वो डट के ले। रॉ पावर बुलेट की, और काफ़ी मज़ा आ रहा है भाई क्लासिक 350 पे बहुत लंबे समय बाद राइड करने पे। और ऐसा इसलिए क्योंकि मेरा दोस्त थोड़ा सा दूर शिफ्ट हो गया मेरे घर से, तो फिर से ज़्यादा मिल नहीं पाता हूँ फिलहाल तो। फिलहाल आज बड़े ही दिनों बाद हाथों में लगी और आज मज़ा आ रहा है चलाने में बहुत। और दोस्तों मज़ेदार सीन, आवाज़, रॉ पावर, स्टेबिलिटी, क्लासिक 350 की यही पहचान है, गाड़ी की स्टेबिलिटी बहुत ही तगड़ी है और लॉन्ग राइड में काफ़ी अच्छा ही वो देती है। और ये जो छोटे मोटे पटाखे देख रहे हो अपने आप सुन पा रहे होगे आप शायद, मज़ा आ रहा होगा भाई। ऐसे ऐसा तो नहीं ज़्यादा राइड दे रहा हूँ गाड़ी, समझ रहा हूँ यहाँ रास्ता पता है मेरे को। लोग देख रहे हैं दोस्तों, अपने आप पटाखे मार रही है, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। और ये अपने आप पटाखे मार रही है इस वक्त। और देख लो भाई मज़ा आ रहा है। अपने आप छोड़ रही पटाखे। वो लड़का तो ज़्यादा सीन पता नहीं मेरे को। स्कूटी की तरफ भगा रहा है। अबे आरएक्स की तरफ भगा रहा हूँ इसको मैं। आरएक्स की तरफ भागने लायक थोड़ी है वो। हाँ आराम से भगा। चलिए कोई बात नहीं, जो दिक्कत है दिखा लिया जाएगा। फ़िलहाल चलो इस ब्लॉग को ख़त्म करते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में। आज के टाटा बाय बाय नमस्कार।